दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल में। तो आज हम आए हैं मारवाड़ गोट फार्म और मारवाड़ गोट फार्म के ओनर से मिलते हैं और पूरी जानकारी लेते हैं अपने को वो क्या बताने वाले। तो नमस्कार भाईजान। नमस्ते भाई साहब, नमस्ते। तो सबसे पहले अपना नाम और एड्रेस बता दीजिए। मेरा नाम है राहुल और अपने फार्म का एड्रेस है राजस्थान अजमेर बस स्टॉप से 6 से 7 किलोमीटर दूरी सिक्कर रोड पे मारवाड़ गोट फार्म। अच्छा, तो आज ये बता दीजिए हमारे व्यूअर्स को आप क्या दिखाने वाले हो। आज अपने व्यूअर्स को हम दिखाएंगे सिरोही अजमेरी गुजरी की प्रेग्नेंट फीमेल, जो कि अपने पास 2.5 से 3 महीने की प्रेग्नेंट फीमेल है। अच्छा, तो आज 40 बकरियों का लॉट अपने पास अभी अवेलेबल है। अच्छा, 40 बकरियों का लॉट अवेलेबल। तो आज हम जिस गोट फार्म पे आए हैं उन गोट फार्म के उन्होंने बताया है कि आज उनको अब 40 प्रेग्नेंट फीमेल का लॉट बता रहे हैं। जो भैया इस जो 40 फीमेल का आप लॉट बता रहे हो सारा स्टॉक का माल है अपने पास? बिल्कुल 40 बकरियों का स्टॉक का माल है। ये देखो सिरोही नस्ल की। अच्छा, ये भाई अपने को सिरोही नस्ल की फीमेल बता रहे हैं। ये 2.5 से 3 महीने की प्रेग्नेंट है, सेकंड टाइम की है। अच्छा, सेकंड टाइम प्रेग्नेंट फीमेल है। तो भैया आप बता दीजिए कि ये सेकंड टाइम प्रेग्नेंट है तो कितनी बच्चे देने की कैपेसिटी इस फीमेल की? 2 बच्चे देने की कैपेसिटी रहती है। फर्स्ट टाइम वाली 1 बच्चे देती है, सेकंड टाइम वाली 2 बच्चे देती है। अच्छा, 2 बच्चे देती है। तो बहुत ही अच्छी जानकारी दी है भाई ने कि ये सेकंड टाइम प्रेग्नेंट फीमेल है और फर्स्ट टाइम प्रेग्नेंट फीमेल है वो 1 बच्चा देती है, सेकंड टाइम प्रेग्नेंट फीमेल 2 बच्चा देती है। तो भैया एक और बकरी पकड़ के लेके आए और बता रहे अपने को इनके बारे में कि कैसी बकरी है और कौन सी नस्ल की बकरी है। सेकंड टाइम की है। अच्छा, कौन सी नस्ल है भैया ये? गुजरी नस्ल। अच्छा, गुजरी नस्ल की फीमेल बता रहे हैं भैया अपने को। बहुत ही अच्छी खूबसूरत, अच्छा बहुत ही अच्छी हाइट और बहुत ही खूबसूरत बकरी है ये अजमेरा है। अच्छा, अजमेरा भी आपके पास अवेलेबल है? अजमेरा नस्ल है। बहुत ही अच्छी नस्ल है। 3 मंथ तक के आजू बाजू की प्रेग्नेंट है ये अभी। अच्छा, 3 महीने के आजू बाजू प्रेग्नेंट फीमेल है। अच्छा, भाई ने सिरोही अजमेरी गुजरी का लोट बताया। इनके पास अभी 40 फीमेल का लोट अवेलेबल है जो सारी प्रेग्नेंट फीमेल है। 2 बच्चे देने वाली है। सेकंड टाइम प्रेग्नेंट फीमेल अवेलेबल है इनके पास। बहुत ही तो भाई इन सबसे पहले बात करें कि अपन इनकी रेट वगैरह की क्या है, कैसे सेल करोगे इनको? ये अपन करेंगे 250 रुपये केजी के हिसाब से। सिरोही अजमेरी गुजरी तीनों नस्ल की सेम रेट रहेगी, 250 रुपये केजी के हिसाब से। अच्छा, तो भाई ने बताया है 250 रुपये पर किलो के हिसाब से इन फीमेल को सेल करेंगे। किसी भी भाई को कस्टमर को चाहिए तो इन भाई से कांटेक्ट करें। तो भैया सब स्टॉक का माल है। अभी किसी को भी अगर चाहिए हो तो वो कांटेक्ट करके या तो ऑर्डर कंफर्मेशन करवा सकते हैं, या अगर वो ऑर्डर कंफर्मेशन नहीं करवाते हो तो यहाँ आके फार्म विजिट करके पसंद करके लेके जा सकता है। अच्छा, स्टॉक का माल है। अच्छा, भैया ने बताया सारी फीमेल है इनके पास स्टॉक में है। तो भैया इन कम से कम आपकी कितनी क्वांटिटी में माल देना होता है? कम से कम कस्टमर की 10 से 15 क्वांटिटी होनी चाहिए, क्योंकि अपना काम होलसेल का है। अच्छा, तो वाले कॉल ना करें। अच्छा, तो भाई ने बताया है कि नॉर्मल से नॉर्मल 10 से अबव क्वांटिटी के अंदर ही माल सेल करते हैं। ये इनके पास होलसेल का काम है। एनी टाइम अपने पास स्टॉक रहता है। 50-60 40-50 का अपने पास एनी टाइम स्टॉक। अच्छा, आपके पास एनी टाइम स्टॉक रहता है 40-50 फीमेल का। और जैसे भैया अपन बात करें कि आपकी फीमेल का ही काम है या फिर ऑल ब्रीड में या फिर बच्चों वगैरह का? ऑल ब्रीड में काम है, बच्चों में भी काम है अपना। अच्छा, प्रेग्नेंट बकरियों में भी काम है। अच्छा, ऑल अदर ब्रीड में भी काम है आपका? बिल्कुल सिरोही अजमेरी गुजरी सोजत बिट्टल वगैरह ऑल ब्रीड में काम है। अच्छा, तो भाई ने बताया इनका ऑल ब्रीड में वर्क है। किसी भी भाई को किसी भी तरह की नस्ल की या फिर किसी बच्चे या बड़ी फीमेल या पट्टे या कुछ भी चाहिए तो इनसे कॉन्टेक्ट करें और इन भाई से मिले और ये पूरी जानकारी देंगे। तो भैया इनकी वैक्सीनेशन वगैरह सारा कुछ कंप्लीट है फीमेल के? प्रेग्नेंट फीमेल के वैक्सीनेशन नहीं होता है। अच्छा, प्रेग्नेंट फीमेल के वैक्सीनेशन नहीं होता। तो भाई ने जानकारी बहुत अच्छी दी कि इनकी वैक्सीनेशन किया हुआ है, मतलब पहले बच्चे थी तभी इनका प्रेग्नेंट किया वैक्सीनेशन किया हुआ है। ऑल वैक्सीनेशन PPR FMT ET डिवार्मिंग चारों कंप्लीट हुआ है। तो भाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। तो देख लीजिए एक बार मैं आपको सारा फीमेल कवर करके दिखा देता हूँ। तो किसी भी भाई को चाहिए तो इनके नंबर टाइटल या डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएंगे, को कॉल करें और पूरी जानकारी लें, इनके फार्म विजिट करें। बहुत ही अच्छी खूबसूरत के अंदर माल अवेलेबल है इनके पास। तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जो भी हमारे कोई चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन का बटन दबा दे ताकि आने वाला वीडियो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। ओके दोस्तों, धन्यवाद।